ये खामोश मिजाजी तुम्हें जीने नहीं देगी, ये खामोश मिजाजी तुम्हें जीने नहीं देगी। इस दौर में जीना है तो कोहराम मचा दो। कंफ्यूज देम विद योर साइलेंस एंड शॉक देम विद योर रिजल्ट्स। तुम्हें अपनी स्ट्रैटेजी सबसे डिस्कस नहीं करनी है, बल्कि खामोशी में इस तरह से मेहनत करनी है कि जब आपका रिजल्ट आ जाए और इतना धमाका हो जाए, सारी दुनिया को पता चले कि हाँ, आज तक ये बंदा कहाँ छुपा हुआ था, किस तरह की मेहनत करता था, किन किन लोगों से मिलता था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम क्या खाते हो, तुम क्या पहनते हो, तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा खानदान कितना बड़ा रईस है, तुम किस डायनेस्टी से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर फर्क पड़ता है कि तुम्हारे रिजल्ट्स कैसे हैं। तुम्हारा काम बोलता है, तुम्हारे लिए तुम्हारा काम बोलता है। उन लोगों की तरह बनो जो अपने काम से काम रखते हैं। खालिस बातें बनाने से कुछ नहीं होगा। मैं तुम्हें देख लूँगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन देख बोलेगा अगर तुम्हारा रिजल्ट अच्छा। रिजल्ट ही है इंसान के जो डिटरमाइन करता है कि वो किस लेवल का इंसान है, किस शख्सियत का इंसान, अब किस लेवल पे वो जाना चाहता है, उसके एस्पिरेशंस क्या है, उसकी डेडिकेशंस क्या है, उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है लाइफ में, किस तरह से वो आगे बढ़ना चाहता है, किस तरह के गोल उसके हैं। और कुछ लोग तुम्हें भी फेक कहते हैं, उन सब लोगों का मुंह बंद नहीं कर सकते हो। कुछ लोग तुम्हें ताना देते हैं, कुछ लोग तुम्हें पीठ के पीछे बताते हैं और कुछ तुम्हारे मुंह पे बताते हैं। अरे कुछ तुम्हारी बुराइयां करते हैं, तुम्हें लूज़र कहते हैं, तुम्हें इस काबिल नहीं कहते हैं, तुम्हें नालायक कहते हैं। उन लोगों का क्या? उन लोगों का एक ही जवाब है कि खामोशी में इस तरह से मेहनत करो कि तुम्हारा काम तुम्हारे लिए बोले। तुम्हें बोलने की ज़रूरत है। एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। यस, ये उन्हीं लोगों के लिए है जो खामोशी में अपना काम करना जानते हैं, जिनका मुंह बंद तो होता है लेकिन अंदर से उनकी रूह जल रही होती है। वो दिन ब दिन रात दिन इसी फिक्र में लगे रहते हैं कि उनका रिजल्ट बेहतर से बेहतर कैसा हो, उनका रिजल्ट किस तरह से टॉप जाए। किसी को ये मौका मत दो कि वो तुम पे हमलावर हो। हमलावर इन द सेंस कि वो आपकी बुराइयां तो करता है, लेकिन वो बुराइयां बहुत ही कम वक्त के लिए करता है। लेकिन जब आपका रिजल्ट आता है तो उसे पता चलता है कि नहीं, मैं गलत था और ये बंदा सही था। इसी तरह से ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए तुम्हें 3D डेडिकेशन, डिवोशन एंड डिटर्मिनेशन से अगर आप रात दिन एक करके अपने गोल के पीछे बढ़ जाओगे तो कायनात भी तुम्हारी मदद करेगी। तुम्हें तपस्या करने के बाद ही कोई मंजिल मिलती है। ये जो दर्द है बहुत कम देर का है, लेकिन इसकी कामयाबी की मश्क बहुत लंबी। सब बोल जाएंगे, तुम्हारी हर कमी को वो पर्दा करेंगे जब तुम्हारा रिजल्ट अच्छा होगा। तुम्हारी काबिलियत, तुम्हारी अहलियत और तुम्हारी अज़मत दिखेगी जब तुम्हारा रिजल्ट अच्छा आएगा। लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं कि मैं कितना ग्रेट हूँ। लोगों को ये बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मैं कितना काबिल हूँ। लोगों को ये बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मैं कौन हूँ। लोग सामने से आके तुम्हें सलाम ठोकेंगे जब तुम्हारा रिजल्ट अच्छा आएगा, जब तुम्हारा रिजल्ट शॉकिंग आएगा, जब तुम रात दिन एक करके रातों की नींदें हराम करके उस सपने के पीछे, उस टारगेट के पीछे पड़ जाओगे। तुम्हारा रिजल्ट अच्छा ही आएगा। तुम्हारे रिजल्ट को बुराब आने से तुम्हारे ये हाथ में है कि तुम किस तरह के रिजल्ट चाहते हो, तुम किस तरह के मकान में रहना चाहते हो, तुम किस तरह की गाड़ियाँ चलाना चाहते हो। ये डिपेंड करता है तुम्हारे ऊपर। लोगों को कंफ्यूज करो अपनी खामोशी से और उनको शॉक करो अपने रिजल्ट से।